सो हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल ऋतिक टेक्निकल सपोर्ट। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे वीवो फ़ोन में ब्लूटूथ कनेक्ट है आपका, बट फिर भी आपको अगर साउंड नहीं आता है तो कैसे आप यह प्रॉब्लम को ठीक करेंगे वो हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। ओके, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। सो जब आपको इस टाइप की प्रॉब्लम आती है आपके वीवो के फ़ोन में, ठीक है, नो साउंड की, तो देखिए किसी भी गलत एक्टिविटी की वजह से आपको ये प्रॉब्लम आ सकती है। तो यहाँ पे हम ज़्यादा वीडियो को लॉन्ग नहीं करते हैं। सिंपल आप लोग जाए अपने वीवो डिवाइस के सेटिंग्स पे, देन आपको क्लिक करना होगा सिस्टम पे। ठीक है, जैसे ही आप लोग सिस्टम पे क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा रीसेट ऑप्शंस। ठीक है, इस पर आप लोग क्लिक करिए। जैसे आप लोग इस पर क्लिक करेंगे आपको जो फर्स्ट ऑप्शन मिलता है रीसेट वाईफाई मोबाइल एंड ब्लूटूथ का, सिंपल आपको अपने वीवो फ़ोन में यह सेटिंग्स को रीसेट करना है। जैसे आप लोग यह सेटिंग्स को रीसेट करेंगे, जो भी गलत एक्टिविटी की वजह से आपको इस टाइप की प्रॉब्लम आ रही थी सब कुछ डिफ़ॉल्ट हो जाएगा। देन आपको ब्लूटूथ कनेक्ट होने के बाद अब साउंड आना भी स्टार्ट हो जाएगा। ओके, इसमें आपका कोई भी डाटा डिलीट नहीं होगा, आपको निश्चिंत रहना है। सो टॉपिक इस कवर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय माता दी।